सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आई होप आप अच्छे होंगे। तो मैं आपके लिए एक न्यू फ़ोन रियलमी का ट्रेंडिंग रियलमी C55 जो कि 28 मार्च को लॉन्च हुआ है, फाइनली मैं आपको लेके आ गया हूँ उस फ़ोन के साथ। तो इसकी हम करेंगे अनबॉक्सिंग जल्दी ही। आप वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर जाइए। तो मैं इसके फीचर और इसकी क्वालिटी सब बताता हूँ। तो फाइनल आप वीडियो में के एंड तक बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। तो आप सबको पता है ट्रेंडिंग मॉडल है इस टाइम पे रियलमी का C55, जो ये इस टाइम पे बहुत बढ़िया प्राइस में बहुत बढ़िया चीज़ दे रहा है। तो फाइनली मैं इसके प्राइस स्टार्टिंग करूँ तो 11.5 से स्टार्ट हो जाते हैं, जीबी के हिसाब से इसके प्राइस हैं। तो हमने कर दी इसकी अनबॉक्सिंग। तो फाइनली ये आप देख सकते हो, इसमें आपको पिन मिल जाएगी, बैक कवर मिल जाएगा। इसे हम रखते हैं अभी थोड़ा साइड। अभी मैं इसको दिखाऊंगा आपको। ये हमारा डिवाइस, जो कि ये हमारा बहुत खूबसूरत सा फ़ोन, और इसके साथ चार्जिंग जो कि कंपनी देती है, सुपर फास्ट चार्जिंग। 33 वोल्टेज का सुपर फास्ट चार्जिंग मिल जाएगा आपको। देख सकते हो, सुपर चार्जर है 33 वोल्टेज का, जो 1 से 1.5 घंटे में आपको फ़ोन फुल कर देगा। तो फाइनली ये केबल दे दी जाती है टाइप सी, जो कि अब टाइप सी चल रहे हैं तो टाइप सी ही दे रहे हैं सारी जगह पर। ये अडेप्टर मैंने आपको दिखा दिया है। जैसे कि हमारा डिवाइस है, हमारा फ़ोन है, बड़ा खूबसूरत है। ये 2 कलर में आपको मिल जाएगा। एक आपको गोल्ड कलर में जो कि मिल जाएगा, एक आपको ब्लैक कलर में मिल जाएगा। जैसे करते हैं हम, देखते हैं इसमें क्या क्या है। देख सकते हो आप, इसके अंदर आपको मिल जाएंगे कुछ फ़ोन के कागजात से। तो ये आपको बता रहा है कैसे क्या करना है। उस साइड रखता है, हम इसे भी साइड रखते हैं। तो ये है ट्रांसपेरेंट ब्लैक कवर, जो कि अब एकदम ट्रांसपेरेंट नहीं दे रही कंपनी, हल्का से इसमें ब्लैकपन दे रही है, जिसके कारण येलो ना हो ये जल्दी। वरना जो पहले फ़ोन दे देती थी वो येलो हो जाते थे कवर जल्दी उनके। ये रियलमी का ये कागजात हम साइड रखते हैं थोड़ी देर के लिए। अब हम देखते हैं अपना डिवाइस, जो कि हमारा बहुत खूबसूरत फ़ोन डबल कैमरे के साथ लॉन्च करा है कंपनी ने। फाइनली हम इसे देखते हैं। तो ये देख सकते हो आप, ब्लैक कलर, जो कि इसका बहुत प्यारा कलर है। एक इसका आपको गोल्ड कलर भी मिल जाएगा। शाइनिंग जो इसकी कंपनी ने दी है, बहुत तगड़ी शाइनिंग है। को डबल कैमरे के साथ 64 प्लस 2 मेगापिक्सल के कैमरे मिल जाएंगे आपको। 2 कैमरे हैं इसमें, ऊपर 64, नीचे +2 मेगापिक्सल। इसके साइड फिंगरप्रिंट के साथ आपको साइड फिंगरप्रिंट के साथ मिल जाएगा ये फ़ोन। इसके कैमरे की तो बात करूँ, बहुत बढ़िया कैमरा है। टाइप सी के चार्जर के साथ मैंने बता दिया है। देख सकते हो आपकी जो शाइनिंग है, इसकी बनाने की शाइनिंग लुक, बहुत प्यारा लुक है इसका। देख सकते हो आप फुल, मैं आपको फुल दिखा देता हूँ, देखो। देख सकते हो आप इसका लुक। एक इसका सुपर साइन कलर मिल जाता है, जो गोल्ड कलर कहते हैं हम जिसे। एक ये हमें ब्लैक मिल जाता है, एक सुपर शाइन मिल जाएगा। ये देख सकते हो कैमरे की जो शाइनिंग दी है, ग्लास दिया है, वो तो कुछ अलग ही है। और ये हमें सेल्फी कैमरा मिल जाता है 8 मेगापिक्सल का इसमें। 8 मेगापिक्सल इसका सेल्फी कैमरा। इसकी बैटरी बैकअप की बात करूँ तो 5000 mAh इसकी बैटरी बैकअप है, जो कि बहुत बढ़िया बैटरी बैकअप है। तो गाइज ये इसके 11,500 से 14,500 तक मिलता है ये। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, चैनल